हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल स्टडी पॉइंट जीरो में। तो साथियों, ये हमारी गणित की क्लास है। इसके अलावा एक क्लास होती है जहां हम साइंस पढ़ते हैं। साइंस में फिलहाल हम क्या करते हैं, ग्रुप डी के पेपर का सोल्यूशन करें, ठीक है। और गणित की बात करें तो हम पढ़े वर्गमूल तथा घनमूल। आज हमारा सेकंड लेक्चर है इस चैप्टर का। इस चैप्टर में हमारा सेकंड लेक्चर है। इससे पहले क्लास में हमने आपको बेसिक चीजें बताई थी, इसके बारे में आज हम करने वाले प्रश्न उत्तर, ठीक है। तो चलिए, तैयार है ना आप सभी? तो चलिए शुरू करते हैं अपने प्रश्न को। ये है आपका पहला प्रश्न, आपके स्क्रीन ऊपर कीजिए। तो पहला प्रश्न क्या कहता है, देखिए। पहला प्रश्न कहता है कि कुछ इस प्रकार है, √2 फिर √2 प्लस में √2 प्लस में ऐसे करते करते इन्फिनिटी तक है, ठीक है। कहां तक? इन्फिनिटी तक है, ओके, ठीक है। इन्फिनिटी तक है आपके पास। तो कीजिए, अगर आपको आता है ना इस प्रश्न का आंसर तो प्लीज करके अपने कॉपी में और आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। तो जब कुछ इस प्रकार आ जाए ना आपके सामने प्रश्न, तो देखिए इसको कैसे हल करते हैं। बिल्कुल सिंपल है, इजी है। अगर आप लोगों ने समझ लेना तो इसमें चुटकी में आप कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला। तो कैसे करते हैं, देखिए। जब कुछ इस प्रकार आ जाए ना तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले यहां से लेकर सभी को डिलीट कर दीजिए, यानी कि साफ। और इसके जगह पर क्या करेंगे हम, ये प्लस तो रहने देंगे, ठीक है। और इसके जगह हम क्या करते हैं, एक्स कर देंगे। सभी को हमने क्या मान लिया, एक्स मान लिया, ठीक है। बिल्कुल आराम से समझिए, कोई जल्दबाजी नहीं। हमने क्या किया, एक्स मान लिया, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, एक्स के बराबर रख लेंगे। इतना सा समझ में आया? जब कुछ ऐसा आ जाए ना, सबको आप साफ कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए। और यहाँ पर सबकी जगह क्या रखेंगे, एक्स रख लेंगे, ठीक है, प्लस में एक्स। उसके बाद इस सभी को हम क्या मान लेंगे, एक्स मान लेंगे, ठीक है। अब क्या कीजिए, दोनों तरफ स्क्वायर कीजिए। दोनों तरफ क्या करना, आपको स्क्वायर करना। तो मैं अगर दोनों तरफ स्क्वायर करूंगा, इधर भी और इधर भी, तो क्या होगा, सबसे पहले इसको तो साफ कर देंगे, है ना। स्क्वायर रूट हट जाएगा ना, और ये भी हट जाएगा। तो आपके सामने ऐसा आ जाएगा, ठीक है। स्क्वायर करने से स्क्वायर रूट हट जाएगा कि नहीं हटेगा, हटेगा ना, ठीक है। आपने यहां तक समझ लिया। अब क्या आ गया हमारे पास, अब इक्वेशन बना लीजिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा। अब यहां से क्या बनेगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, द्विघात समीकरण बनेगा। तो कैसे, देखिए, ये आ गया एक्स स्क्वायर इजिकल टू 2 प्लस में एक्स, ठीक है। अब एक्स को इधर लेके जाएंगे और 2 को भी इधर लेके जाएंगे, तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस में 2 होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। अब क्या ये हमारे पास है कि क्या इसको आप सोल्व नहीं कर सकते, कर सकते ना, तो कीजिए ना। तो ये जो होगा ना, ये हो जाएगा। अब देखिए, अगर नहीं आता ना सोल्व करना, तो देखिए कैसे सोल्व करते। हमें ऐसी संख्या लानी है, ऐसी दो संख्या लेनी जिसका जो मल्टीप्लीकेशन है ना वो -2 होना चाहिए, ठीक है। और जो उनका जो जोड़ है ना वो -1 होना चाहिए। तो क्या लेंगे हम ले लेते हैं 2 ले लेते हैं, -2 ले लेते हैं और -1 ले लेते हैं, ठीक है। प्लस का 1 ले लेते हैं। देखिए ना, -2 लेंगे और प्लस का 1 लेंगे। जब इसको हम गुना करेंगे ना तो क्या होगा, माइनस का 2 होगा। और जब ऐड करेंगे, जोड़ करेंगे, तो क्या होगा, ये माइनस का 1 होगा। तो वही ले लिया हमने, तो ये ले लिया ना। तो ये हो जाएगा -2x और प्लस में 1x। 1x को मैं क्या लिख सकता हूँ, x लिख सकता हूँ ना, और -2। ये आपके पास आ गया, समझ में आया, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आगे क्या होता है, आगे क्या होगा। अब हम कॉमन ले लेते हैं यहाँ से, x हमने कॉमन लिया, ये x स्क्वायर ही है, ठीक है। x हमने कॉमन लिया, यहाँ से क्या बचेगा, x बचेगा और अंदर क्या बचेगा, 2 बचेगा, ओके। फिर उसके बाद क्या है, प्लस है, हमने एक कॉमन ले लिया और x -2, ठीक है, ले लिया। यहाँ तक समझ में। अब यहाँ से हमारे पास दो मूल आ गए, दो रूट आ गए। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रूट आ गए। एक तो है हमारे पास x -2 और दूसरा क्या है, x + 1, ठीक है। तो अब यहाँ से देखिए x की दो वैल्यू आई। क्या आई, एक x की दो वैल्यू, एक तो x = 0 और एक है x -1। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या पूछा हमें, इसका योग पूछा है, ठीक है। तो माइनस तो होने वाला है ही नहीं, ठीक है। यहाँ पे सभी तो प्लस में है, तो माइनस तो होगा नहीं, यानी क्या होगा, 2 होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 2 हो जाएगा। क्लियर, ठीक है, आप लोगों ने समझ लिया। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट क्या कहता है, हाँ, कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से कीजिएगा। क्या कहता है प्रश्न, 1/,
1/1 प्लस में √3 प्लस में 1/√3 प्लस में √4, कुछ इस प्रकार है ना। हाँ सॉरी ये क्या है, √2 प्लस √3 है, √2 प्लस में √3 है, ठीक है। प्लस में क्या है 1/√3 प्लस में √4 है, कुछ इस प्रकार है ना। और कहाँ तक गया हुआ है ये गया हुआ 100 तक, प्लस में 1/√90 प्लस में √100, ठीक है। ये आपके सामने प्रश्न है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। अगर नहीं आता तो आगे देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, आपके लिए भी, आपके एग्जाम के लिए भी। तो इसको कैसे करते देखिए, ये सीरीज है हमारे पास, ठीक है, ये सीरीज है। तो हम कैसे करेंगे इसको, पहले मैं क्या करता हूँ, इसको उठा लेता हूँ, इसको आपको समझाने के लिए मैंने इसको उठा लिया, यहाँ पर ले लिया। मैं इसको क्या कर सकता हूँ, 1 प्लस में ये है ना 1√2, इसको मैं पलट देता हूँ, इसको मैं इधर लेके आऊंगा और एक को इधर लेके जाऊंगा। अगर मैं इससे करूंगा तो कुछ गलती तो नहीं करूंगा ना, ठीक होगा ना, बिल्कुल ठीक होगा। तो मैं इसको पलट दिया, तो ये आ गया √2 प्लस में 1, ठीक है। ऐसे कर सकते हैं ना, कर सकते हैं। अब देखिए क्या होता है कि हम इसका क्या करेंगे, रेशनलाइजेशन करेंगे, ठीक है, परिमेयकरण करेंगे। ओके, तो कैसे करते, जो ये साइन है ना, इसके साइन को बदल के और इसके साथ गुना भी करेंगे और इसके साथ भाग भी करेंगे। तो -2 और -1 साइन हमने बदल दिया, देखिए, हाँ। और उसके बाद -√2 -1 से गुना भी किया। अब इसके बाद क्या होता है, देखिए ये क्या हुआ, a प्लस बी और a माइनस बी, यानी a² - b² का ये फार्मूला बनता है ना, नीचे बनता है कि नहीं बनता है, बिल्कुल बनता है, ठीक है। नीचे ये बनता है, तो ये क्या हो जाएगा, 2 में से क्या जाएगा, एक जाएगा, तो कितना 1 बचेगा कि नहीं बचेगा। अब एक यहाँ पर, अब ऊपर क्या बचता है, देखिए यहाँ से क्या है, √2 - 1 आया और नीचे क्या है 1 आया। 1 लिखे चाहे नहीं लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो आपने ये समझ लिया। तो इसकी जगह मैं ये लिख सकता हूँ ना, इसकी जगह पर मैं ये लिख सकता हूँ ना, लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। तो इसको हमने साफ किया, ठीक है। तो √2 - 1 ये आ गया हमारे पास, √2 - 1, ठीक है, इसकी जगह पर। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिर मैंने क्या किया, इसको नीचे ले, एक बार करके देखते, सॉल्व करके देखते, √3 प्लस में 2, इसको मैंने बदल लिया। अब इसको भी हम क्या करते हैं, गुना करते हैं और भाग भी करते हैं इसी से, ठीक है। √3 माइनस में √2, ठीक है। अब नीचे क्या बनेगा, नीचे देखिए ये 3 में से 2 गया, कितना बचा, 3 में से a प्लस बी और a माइनस बी का ये फार्मूला बनता है ना। तो 3 √3 का स्क्वायर 3 होगा, √2 का स्क्वायर 2 होगा, 3 में से 2 गया, 1 बचेगा। और ऊपर क्या है, √3 माइनस √2 है, नीचे 1 है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ से आपने क्या समझा, आपने ये समझा कि ये जो है ये ऐसा आएगा, ठीक है। समझ में आया, समझ में आ रहा है। आप देखिए ये सीरीज आपको समझ में आई। सीरीज क्या है, √2 माइनस में 1 प्लस में √3 माइनस में 2, यानी आपको सीरीज समझ में आ रही है। आगे अगला जो होगा, अगली जो संख्या होगी हमारे पास क्या होगी, √4 माइनस में √3 होगा। यही सीरीज बन रही है ना, यही सीरीज बन रही है ना। और लास्ट में क्या बनेगा, लास्ट में आपके पास बनेगा √100 और √90, यही बनेगा ना सीरीज। तो ये सीरीज बन रही है, आपको समझ में आया। अब देखिए एक बार प्लस का, एक बार माइनस का, एक बार प्लस का, एक बार माइनस का, एक बार प्लस का, एक बार माइनस का, एक बार प्लस का और एक बार माइनस का। तो ये जो माइनस प्लस का जो खेल है ना, ये खत्म नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो खत्म कीजिए ना, तो हमने किया खत्म, इसको खत्म सबको काट देंगे। और लास्ट में क्या बचेगा, ये हमारे पास 100 बचेगा और माइनस का 1 बचेगा। तो 100 रूट में और माइनस में 1, तो 100 का रूट जब स्क्वायर रूट करेंगे तो क्या आएगा, 10 आएगा। और 10 में से गया तो ये क्या, 9। तो आपका जो आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सी इज द राइट आंसर, ठीक है। तो यहां तक क्लियर हो गया ना। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। हाँ, आपको मेरा नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, आपको बस सिर्फ मुंह जबानी करना, पैन नहीं चलाना, बिल्कुल जो अभी मैंने समझा इसी के बेस पे है ये क्वेश्चन, ठीक है। पैन नहीं चलाना और आपको 10 सेकंड के अंदर बताना इसका आंसर क्या होगा। तो लीजिए आपका पहला प्रश्न, आपका अगला प्रश्न है, क्या कहता है,
ये पेन नहीं चलाना भाई साहब, ठीक है। अगर आप लोगों ने पिछला क्वेश्चन अच्छे से समझा है ना, तो इस क्वेश्चन को करने में पेन नहीं चलाना पड़ेगा आपको, ठीक है। इतना तो आपको, आप भी समझदार हैं। तो क्या कहता है प्रश्न अगला कि 1/1 √1 प्लस में √2 प्लस में 1/√2 प्लस में √3, फिर ऐसे सीरीज करते करते कहाँ तक गया, 120 और 121 तक गया, ठीक है। तो क्या बचेगा, वही इसमें चीज बनेगी ना। देखिए प्रश्न क्या कहता है, पहले प्रश्न लिखिए यहाँ पर, ये है कुछ इस प्रकार, ठीक है। यानी यहाँ तक कहाँ तक गया, 120 तक गया और 121 तक गया, ठीक है। तो हमने यहाँ क्या बनाई थी, यहाँ से क्या निकला था, √2 - 1 निकला था, फिर प्लस में √3 - √2 निकला था। अगर आगे क्या निकलता है, √3 √4 और √3 निकलेगा, यानी कि लास्ट में क्या निकलेगा, √121 और √120। तो ये से भी कट जाएगा ना, ये सब कट रहा है कटेगा कटेगा, ये भी कटेगा, और लास्ट में क्या बचेगा, √121 और 1। तो 121 का जो स्क्वायर रूट होता है वो 11 होता है, 11 में से 11 10। तो भाई साहब ये क्या मेहनत वाला सवाल था, नहीं था, बिल्कुल नहीं था, चुटकियों में करने वाला था, हलवा प्रश्न था, ये आपने कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट प्रश्न कहता है भाई साहब, देखिए नेक्स्ट क्या कहता है, x प्लस अपने पास क्या है, 3 प्लस है √8 है, ठीक है। और हमसे पूछा गया x² प्लस में 1/x², ठीक है। बेसिक से करेंगे हम, ठीक है, कोई फार्मूला इसमें, कोई इसमें ट्रिक नहीं लगाएंगे, बेसिक से समझेंगे कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले हमें ये दिया हुआ है ना, तो हम क्या करते हैं, इसका x² निकाल लेते हैं। x² आएगा कितना आता है, देखिए x² कितना आता है, 3 प्लस में √8 का स्क्वायर कितना होगा, ये इसका स्क्वायर 9 प्लस में 9 प्लस में 8 प्लस में कितना आएगा, 6√18 6√8, ठीक है, क्लियर। अब ये हमारे पास क्या है, 17 प्लस में 6√8 है, ठीक है। अब हमें 1/x² निकालेंगे, तो 1/x² हमारे पास x² आ गया ना, ये हमारे पास क्या x² है। अब 1/x² निकाल लेते हैं, तो 1/x² क्या आएगा, देखते हैं। तो 1 प्लस में इसका हम ये नीचे कर देते हैं, प्लस में √6 ये, फिर वही रेशनलाइजेशन करेंगे, प्रीमेकरण करेंगे। तो क्या करते हैं हम, इसको हम कैसे करते हैं, देखिए इसके साइन को बदल के गुणा भी कर देंगे और भाग भी कर देंगे। तो 17 गुणा में पहले गुणा करते हैं 6√18, ठीक है, और भाग भी कर देते हैं इसी से 6, ठीक है। तो नीचे क्या आ जाएगा, नीचे जो आएगा ना आपका 17 a प्लस बी और a माइनस बी का स्क्वायर फार्मूला बनता है। तो 17 का स्क्वायर 289, और जब इसको हम सॉल्व करेंगे ना, 36 गुणा में 8 कितना होता है, 36 गुणा में 8 कितना होता है, 48, और 8 तिया 24, 24 और 4 28, यानी कि हमारे पास क्या है, 289 में से 288 गए तो 1 बचेगा, नीचे बचेगा 1, और ऊपर क्या है 17 माइनस में 6√8 नीचे ये आ गया, ठीक है। तो 1/x² ये है और x² क्या है, ये है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से देखिए 1 यहाँ से क्या है, x² प्लस में 1/x² जो होगा हमारे पास क्या होगा, तो ये है हमारा x² 17 प्लस में 6√8 और प्लस में क्या है, ये क्या है, अब देखिए क्या था, 17 हाँ 17√6√8, तो ये कट जाएगा, यहाँ 17 में 34 आ जाएगा, 34 सीधा राइट आंसर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए भाई साहब, नेक्स्ट प्रश्न है अपना, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, देखिए बिल्कुल सिंपल सवाल है, हाँ सिंपल सवाल है, क्या है, √3 प्लस में 1 और √3 माइनस में 1, ठीक है, ये आपके पास है। फिर √3 - 1 और √3 + 1, ठीक है, 1।
ये आपका प्रश्न कीजिए, बिल्कुल आसान सवाल है। तो देखते हैं ना आप लोग कितने लोग इसको कर पाते हैं। ये आपके पास सवाल है, ऑप्शन नीचे कीजिए। तो कैसे करेंगे, देखिए जब कुछ इस प्रकार आ जाए ना आपके सामने, तो सिंपली एलसीएम लेके गुना मल्टी क्या कर मतलब एलसीएम लेके ऐड कर दीजिए, जोड़ दीजिए। तो एलसीएम क्या आएगा इसका, ये आएगा हमारे पास। इसको क्या करते हैं हम, यहाँ करते हैं, ठीक है, यहाँ पे करते हैं। ये क्या आ जाए नीचे, क्या बनेगा, ये a माइनस बी है और ये a प्लस बी है, ठीक है। तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बनेगा। तो √3 में से अगर मैं 1 घटाऊं, √3 यानी कि √3 का स्क्वायर 3 होगा और 3 में से गया 2 बचेगा, नीचे क्या बचेगा, 2 बचेगा, ठीक है। नीचे जो 2 बचा, अब इसके साथ मल्टीप्लाई कीजिए और इसके साथ कीजिए। तो ये आ जाएगा √3 प्लस 1 का स्क्वायर और √3 माइनस में 1 का स्क्वायर, ये आ गया। अब देखिए इसके बाद ये हमारे पास आ गया, तो इसको हम खोलेंगे। तो खोलिए, क्या आएगा, 3 प्लस में 1 और √3 प्लस में ये आ जाएगा 3, इसको हम खोलेंगे, प्लस में 1 और √3, नीचे है 2 हमारे पास। तो ये से माइनस प्लस कट गया, तो ये 3 1 4, 4 3 7 8, 8 बटे में 2 यानी कि 4 इज द राइट आंसर, ठीक है। तो आपने ये समझ लिया, ऐसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी क्लास, कैसी लगी क्लास प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।